तो दोस्तों ठग्गू दो बंदरों का पीछा कर रहा था। तभी एक गाड़ी के पास जाकर रुकता है और गाड़ी का गेट नहीं खुलता तो खिड़की से घुस जाता है। फिर गाड़ी से दोनों बंदरों का पीछा करने लगता है। तो बंदर देखता है तो कहता है, रुक जा भोसड़ा चौदह, तेरे को बताता हूं। तभी वह दूसरी तरफ जाकर एक रस्सी में बांस को बढ़कर बैठा जाता है। तो जैसे ही ठग्गू वहां पहुंचता है तभी छोड़ देता है तो गाड़ी बीच से दो टुकड़े हो जाती है। फिर ठग्गू गाड़ी से उतरकर फिर से पैदल ही पीछा करने लगता है। तभी दोनों बंदर एक पास पहुंचकर ने नारियल दूसरे बंदर को दे देता है और उसके बाद दोनों बंदर एक गाड़ी देखते हैं तो गाड़ी पे बैठकर किक मारकर स्टार्ट करके भाग जाते हैं। तो दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब करें।